दोस्तों अपने आए हैं लॉयड की एक कंप्लेंट है जिसमें आवाज़ की शिकायत मिली थी, तो वो देखने के लिए आए हैं। एक बार देखते हैं क्या हुआ। अभी तो कोई आवाज़ नहीं आ रही, फिर भी उसके बाद देखते हैं, एक बार फिर रिव्यू देंगे। तो जी ये है वो लॉयड का एसी। अभी हमने इसको चालू किया है और देखते हैं ये कोई साउंड करेगा या नहीं, क्योंकि अभी तक तो कोई साउंड अभी नहीं आया इसका। फिर भी देखते हैं एक बार इसका साउंड क्या साउंड करेगा, ये कोई साउंड है क्या। स्टार्टिंग रिमोट ब्लिंक कर रहा है। सर ये रिमोट कितना पुराना है सर? कितने दिन हुए इसको लगे हुए? अभी 9-10 दिन हुए। पहले तो 1-2 सेकंड कर हाँ 1-2 सेकंड आई थी, 2 दिन से बटन लग गया। अच्छा, आवाज़ किस तरह से? पंखा लग रहा होगा? यही कोई बात नहीं, देख लेते हैं। सुनाई भी उसको आवाज ये अच्छा जब रिलैक्स है ना आवाज़ यानी कि आधे घंटे बाद या 20 मिनट बाद आती है इसमें से? कभी ऐसा भी हुआ इसमें कि कंटिन्यू आवाज़ की हो उसने? कोई कंटिन्यू भी करता है क्या? कितनी देर रहती है आवाज़? बीच में रुक जाए, अच्छा जो ब्रेक लगा इस तरह की ब्राइट है वो नहीं, जैसे वो आवाज़ आती है, वो आवाज़ कितनी देर रहे इसमें? कहीं पे रह जाए 5-7 मिनट। 10 मिनट। अब ये स्टार्ट हो गया। अब इसने ये आवाज़ आएगी ऊँ की, ये बढ़ती जाएगी। और अच्छा, अभी तक तो आवाज़ है नहीं जी। देख लेते हैं वो साउंड इसका। अगर साउंड चेक करना है तो 16 टेम्परेचर पे होगा। साउंड चेक 16 टेम्परेचर पे। अभी कोई आवाज़ नहीं है इसमें फिलहाल, नथिंग, कोई आवाज़ नहीं है। ये एक मिनट ठीक है। साउंड आया था मेरे हिसाब से, एक साउंड है शायद पाइप कहीं अटैच हो रहा है, पाइप कहीं टच हुआ है शायद, तो पाइप की साउंड थी हल्की सी। स्टार्टिंग में जो कंप्रेसर स्टार्टिंग लेवे ना, वाइब्रेशन बढ़ावे, तो वो जो पाइप है अगर वो कहीं कंप्रेसर पे या किसी और पाइप का कोयल का कहीं लगा हुआ है ना, तो जब उसमें वाइब्रेशन स्पीड को बढ़ाओगा तो वो पाइप वहाँ लगने के बाद उसमें वाइब्रेशन में ये आवाज़ आएगी जो अभी आई थी। तो ये आवाज़ इसलिए आई है, और कोई आवाज़ मुझे तो नहीं लगा इसमें कुछ और है। कोई आवाज़ नहीं अभी। नो साउंड।